Hello viewers, I am Mr. Dilip Kumar Pal stands before you with an Odia video on the topic Nature of Governance, which is found in +3 second semester Political Science General Elective paper known as Governance Issues and Challenges. आज आम ये भिडियो देखा शासन रो प्रकृति जहाँकि +3 सेकेंड सेमिस्टर पॉलिटिकल साइंस जनरल इलेक्टिव रही अछि किंतु शासन रो प्रकृति जानिया पूर्व मोर छात्र छात्री मानक मु सूचाई दे चाहे जे मोर चैनल नंबर है @Dilip Kumar Pal 9375 जो चैनल को सर्च कले गूगल एवं यूट्यूब रे अनेक वीडियो रही अछि विशेषकर +2 फर्स्ट ईयर और +2 सेकेंड ईयर राजनीति विज्ञान वीडियो +3 फर्स्ट सेमिस्टर राजनीति विज्ञान सम्मान रू +3 सिक्स सेमिस्टर राजनीति विज्ञान सम्मान +3 फर्स्ट सेमिस्टर रू +3 फोर्थ सेमिस्टर एथिक्स एंड वैल्यूज +3 फर्स्ट सेमिस्टर +3 सेकेंड सेमिस्टर पॉलिटिकल साइंस जनरल इलेक्टिव +3 फर्स्ट सेमिस्टर परिवेश विज्ञान रो अनेक विषय रही अछि केवल सब्जेक्ट नाम विषय नाम उल्लेख कले एवं सेमिस्टर नाम उल्लेख कले +3 पिलांग पई सेमिस्टर वाइज वीडियो आसीबो एवं श्रेणी अनुसार ईयर वाइज एवं टॉपिक नाम उल्लेख कले +2 रो वीडियो मध्ये श्रेणी अनुसार उपलब्ध हो आरंभ करिवा नेचर ऑफ गवर्नेंस शासन रो की प्रकार प्रकृति इन द प्रोसेस ऑफ रूलर रिलेशनशिप governance is a widely used concept. Governance means the process of governing a country or a corporation or an institution, and governance has following features. शासक शासित संपर्क क्षेत्र में शासन एक गुरुत्वपूर्ण विषय शासक शासित संपर्क क्षेत्र में शासन एक गुरुत्वपूर्ण विषय शासक शासित संपर्क क्षेत्र में शासन बहुल भाव व्यवहार होता है शासन अर्थ है गोटे राष्ट्र बा निगम बा अनुष्ठान को शासन करवा शासन अर्थ है गोटे राष्ट्र बा गोटे अनुष्ठान बा गोटे निगम बा गोटे संगठन को केउ माध्यम रे शासन करा जाए ता को जाए शासन एवं इस शासन रो एकाधिक प्रकृति रही अछि नंबर 1 गवर्नेंस कंसिस्ट ऑफ ऑल द प्रोसेस ऑफ गवर्निंग शासन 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 करिवार प्रत्येक पद्धति शासन रे शासन करिवार प्रत्येक पद्धति अंतर्भुक्त गवर्नेंस कंसिस्ट ऑफ ऑल द प्रोसेस ऑफ गवर्निंग जो माध्यम रे शासन करा जाए समस्त माध्यम शासन अंतर्भुक्त किपरि इट मीन्स गवर्नेंस मीन्स टू गवर्न ए कंट्री और इट मीन्स गवर्नेंस मीन्स टू गवर्न ए कंट्री ऑन द बेसिस ऑफ सम प्रिंसिपल्स लाइक लॉज कस्टम प्रोसीड्यूर्स एटसेट्रा सो ऑल द प्रोसेसेस टू रूल आर अंडर गवर्नेंस शासन प्रथम प्रकृति है शासन मध्य शासन करिवार प्रत्येक पद्धति अंतर्भुक्त अर्थात शासन एक माध्यम द्वारा करा जाए एक नीति द्वारा करा जाए इट मीन गवर्न मीन्स टू गवर्न ए कंट्री ऑन द बेसिस ऑफ सम प्रिंसिपल्स लाइक लॉ कस्टम प्रोसीड्यूर्स सो ऑल द प्रोसेसेस टू रूल आर इंक्लूडिंग गवर्नेंस शासन खेल घर नुहे शासन एक नीति द्वारा करा जाय थाए
এই নীতি গুড়িक मध्य रहिला आईन, परंपरा, विभिन्न पद्धति प्रवृत्ति एवं ये समस्त विषय शासन रे अंतर्भुक्त। तो शासन प्रथम प्रकृति है शासन से पद्धति गुड़िक अंतर्भुक्त जहाद्वारा शासन करा जाय थाए। कारण शासन एक सहज साध्य कार्य नहीं, एक नीति नियम द्वारा करा जाय थाए एवं ये समस्त नीति एवं नियम शासन मध्य अंतर्भुक्त। नंबर 2, इट प्रेस्क्राइब द वे टू रूल। शासन किपरि करा जाए, क्यों माध्यम रे करा जाए, यह शासन रे अंतर्भुक्त। यह शासन र द्वितीय प्रकृति। Another nature of governance is that it prescribes procedure how to rule. Rule will not be haphazard or unsystematic. Rather, on the basis of some principles, governance prescribe the way to rule. शासन एक माध्यम द्वारा करा जाय थाए, या अण योजना माध्यम रे करा जाय न थाए। शासन एक माध्यम द्वारा करा जाय थाए। शासन रे एक पद्धति अछि। तेणु शासन जो पद्धति द्वारा करा जाए, किपरि करा जाए, किपरि नहीं किपरि करा जाए, ताहा मध्य शासन रे अंतर्भुक्त। ता शासन द्वितीय प्रकृति। नंबर 3, गवर्नेंस हैज ए गोल। शासन रे एक लक्ष्य अछि। Another nature of governance is that it has an object, may be public or private oriented or any other thing. Without aim or goal, governance cannot be made. शासन रे एक लक्ष्य रही अछि। लक्ष्य बिना शासन होई परिबो नाही। शासन रो अन्य एक प्रकृति हैला शासन रे एक लक्ष्य रही अछि। लक्ष्य अनुपस्थित रे शासन होई परिबो नाही। शासन हुए तो लक्ष्य होई पारे जनसेवा बा लाभ बा अन्य किछि होई पारे, किंतु शासन रो लक्ष्य जरूरी नहीं। गवर्नेंस इज नॉट मैनेजमेंट। शासन रो अनेक प्रकृति है। शासन नियंत्रण नुहे। किपरि? Another nature of governance is that it is not management. Management means only planning, implementation and monitoring to achieve object. But governance is the parameter under which management will be made. शासन नियंत्रण नुहे। शासन अनेक प्रकृति है। शासन नियंत्रण नुहे। नियंत्रण अर्थ है योजना, कार्यकारी एवं ध्यान देवा किपरि लक्ष्य हासिल हो पारिबो। किंतु शासन अर्थ है जो नियंत्रण, योजना, कार्यकारी लक्ष्य प्राप्ति पाई नियंत्रण करा जाए, ताहा एक परिधि सीमा मध्य रही थाए, ताहा शासन। ताले शासन नियंत्रण नुहे। गवर्नमेंट इज नॉट मैनेज, गवर्नेंस इज नॉट मैनेजमेंट। शासन नियंत्रण नुहे, गवर्नेंस इज नॉट मैनेजमेंट। किपरि? नियंत्रण बा मैनेजमेंट अर्थ है योजना, कार्यकारी एवं किपरि लक्ष्य प्राप्ति हबो ताको नियंत्रण करिबा, ताको निरीक्षण करिबा। योजना यार कार्यकारी करिबा एवं लक्ष्य किपरि प्राप्ति हबो निरीक्षण करिबा। किंतु ये समस्त कार्य एक परिधि सीमा मध्य होई थाए, सीमा बाहर नुहे। यह उपजाए शासन। तेणु नियंत्रण एक सीमा मध्य रही थाए, ता उपजाए शासन। शासन चतुर्थ प्रकृति है गवर्नेंस इज नॉट गवर्नमेंट। शासन सरकार नुहे। किपरि? Another nature of governance is that it is not government. Government means an instrument to perform work. But governance is the way to manage power and policy. सरकार
शासन सरकार नुहे सरकार है एक माध्यम जहा द्वारा कार्य करा जाय थाए सरकार एक माध्यम मात्र किंतु शासन अर्थ है एक माध्यम जहा द्वारा कि क्षमता नीति को नियंत्रण करा जाय थाए गवर्नमेंट मीन्स एन इंस्ट्रूमेंट टू परफॉर्म वर्क कौन सी कार्य को संपादन करने सरकार एक माध्यम मात्र बट गवर्नेंस इज द वे टू मैनेज पावर एंड पॉलिसी शासन अर्थ है क्षमता एवं नीति को किपरि नियंत्रण कर जाय परिबो 6 नंबर गवर्नेंस इज फाउंड इन वेरियस स्फीयर शासन विभिन्न क्षेत्र रे परिलिखित another nature of governance is that it is found not in a single sphere like political sphere rather it is found in various spheres like environmental governance global governance project governance शासन एक निर्दिष्ट क्षेत्र रही न थाए या विभिन्न क्षेत्र रही थाए शासन केवल राजनैतिक क्षेत्र रही न थाए जहाँ को राजनैतिक शासन कहा जाए इंग्रजी रे पॉलिटिकल गवर्नेंस यह परिवेश क्षेत्र रही थाए जहाँ को परिवेश शासन कहा जाए प्रोजेक्ट क्षेत्र रही थाए प्रकल्प क्षेत्र रही थाए ताको कहा जाए प्रोजेक्ट गवर्नेंस या को विश्व स्तर रही थाए या को कहा जाए इंग्रजी रे ग्लोबल गवर्नेंस बा विश्व शासन तार शासन एक निर्दिष्ट क्षेत्र रही न थाए या एकाधिक क्षेत्र रही थाए 7 नंबर गवर्नेंस हैज मल्टीपल गोल्स शासन एकाधिक लक्ष्य रही अछि यार एक निर्दिष्ट लक्ष्य नहीं यार लक्ष्य एकाधिक किपरि another nature of governance is that it has multiple goals एकाधिक लक्ष्य शासन किपरि for example in a democracy aim of governance is to serve people in the same way in a dictatorial system aim of governance is to serve interest of ruler or serve the interest of the nation शासन रो लक्ष्य एकाधिक क्यों शासन व्यवस्था रे यार लक्ष्य क्यों प्रकार गणतांत्रिक शासन रे शासन लक्ष्य है लोक मान सेवा एकछत्र शासन रे शासन लक्ष्य है शासकर स्वार्थ हासिल बा देशर स्वार्थ हासिल तेणु शासन लक्ष्य एकाधिक शेष गवर्नेंस इज नॉट स्टैटिक बट डायनामिक शासन अनेक प्रकृति है यह स्थिर नुहे यह परिवर्तनीय किपरि It means governance is not always constant. Rather, it is changing from time to time. For example, there was a time when government was ruling alone, without the help of any group. But with the lapse of time, government is ruling with the help of civil society and non-governmental organizations. So governance is not static. Rather, it is dynamic. शासन स्थिर नुहे यह परिवर्तनीय किपरि एपरि एक समय थिला सरकार कोनोसी गोष्ठीर साहाय्य न नै शासन करथले किंतु परिवर्तित समय रे सरकार शासन कला समय रे विभिन्न गोष्ठीर साहाय्य नै शासन करूचंती ए गोष्ठी गुडी को मध्य रहले सभ्य समाज अण सरकारी संगठन तो आमे वीडियो देखिले शासनर एकाधिक प्रकृति मोर छात्र छात्री मानू अनुरोध चैनल को सब्सक्राइब करेंगे एवं जो साथी माने ये चैनल संपर्क में सचेतन नुहंती से चैनल संपर्क सचेतन करेंगे जहाँ द्वारा कि अनेक वर्गर छात्र छात्री अनेक कांशरे उपकृत है अन्य को सेवा करने द्वारा आमर एक समाज प्रति सेवा अटे समाज सेवा ईश्वर सेवा थैंक यू हैव ए गुड डे।